तो हेलो फ्रेंड्स, ये है बजाज पल्सर 1NS 160 और आज हमने जो है इसका इंजन ओपन किया है और कुछ छोटी सी जो है जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ। जिन भी गाड़ियों के अंदर ये बैलेंसर शाफ्ट आती है, जिस भी इंजन के अंदर हेवी सीसी के जो इंजन है उनमें आती है, तो उनमें जो है ये वाइब्रेशन को कंट्रोल करने के लिए एक बैलेंसर जो है यहाँ पे दिया रहता है। तो इस बैलेंसर के जो है बेरिंग्स जो है वो डैमेज हो गए, जिसकी वजह से इस गाड़ी के अंदर जो है साउंड आ रहा है, काफ़ी बुरी बुरी तरीके से जो है साउंड आ रहा है बेरिंग्स का, हम करके एक साउंड आ रहा है। और काफ़ी मैकेनिक्स जो है वो थक गए हैं कि ये किस चीज़ का जो है। आखिर मेरे पास जो है गाड़ी आई है और हमने चेक किया तो पूरा इंजन ओपन किया, इसका पिस्टन सीज था, तो हमने हाफ इंजन का जो है काम करेंगे इसमें। और इसका बैलेंसर शाफ्ट के दोनों बेरिंग्स हैं वो जो है इसके चेंज करेंगे। देखिए प्ले देखिए आप, दोनों बेरिंग में जो है ऊपर नीचे के बेरिंग जो प्ले है। तो जानकारी आपको कैसी लगी